तो हेलो गाइस, आज हम खेलेंगे बेबी इन येलो, वो भी इस वीडियो में पार्ट 1। हमारा चैनल डाउन चल रहा है, इसलिए सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और फुल वीडियो देखिए। द बेबी इन येलो। इस गेम का नाम द बेबी इन येलो। आप भी खेलना चाहते तो प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। ये ऐड भी बार बार आ जाते हैं, नेटवर्क बंद करना पड़ेगा। मेरा भाई भी आवाज आ रही है। तो गाइस, ये आ चुके हैं हम द बेबी इन येलो में गेम। ठीक है। ये हिंदी क्यों है? इंग्लिश करना चाहिए कि मेरे को इंग्लिश नहीं समझ में आ रहा। ये क्या है? किताब। शायद इसको वहाँ पे लगाना है। कहाँ लगेगा? कहाँ लगेगा? यहाँ लगेगा। ऐसी बुक और ढूंढनी पड़ेगी। ये रहेगी बिल्ली, ये रहेगी बिल्ली। देखो देखो गाइस, देखो छुपी हुई है यहाँ पे। ये यहाँ पे अब 2 वाली ढूंढनी है। 2 ये तो वो बड़ी 4 है। 4 है वो। ये तुझे क्या साउंड? भाग गई। ये ब्लेड के भूतिया कहते हैं। इस भट्टे को गर्म करना है शायद। ये पहली बार खेल रहा हूँ, देखा है दूसरी। ओ, गेट खुल गया। अब यहाँ पे क्या करना है? चलो वहाँ पे चलना है, हैं? मैंने यूट्यूबरों को तो देखा है यहाँ पे आगे जाके। डरा दिया इसने मेरे को। यहाँ पे गेट खुलता है क्या? नहीं खुलता है, आगे जाना पड़ेगा। ये गेट खुलता है कि नहीं खुलता है देखना पड़ेगा। हाँ, ये खुला हुआ है। ये भूकंप आने लग गया। ये भूकंप आने लग गया। ये क्या हो रहा है? ये उस बेबी की कहाँ पे चलना है? ये लोग, ये भी लोग, ये खुला हुआ। ये क्या है? ये खराब बैटरी है। ये बैटरी कहाँ ले जानी है? ये लोग है। ये आवाज़ कहाँ से आ रही है? ये रोबोट गिरा दिया। ये कौन सा रोबोट है? शायद इसको इसमें लगाना है। काली बिल्ली। ये काली बिल्ली हर जगह घूमती है। ये इसकी ड्रेस भी तो होती है यूट्यूबर की, हमने देखा ना। ड्रेस कहाँ है? ड्रेस कहाँ है? ड्रेस कहाँ है इसकी ड्रेस होती है भूतिया। मैंने यूट्यूबर को इसको पहनाते हुए तो देखा है, लेकिन यहाँ पे तो है ही नहीं। इसको कहाँ लगाना है? शायद इसको यहाँ लगाना है। ठीक है, बैटरी चार्ज।
और शायद अब यहाँ पे लगाना है। आपको मैं येलो बताऊंगी। ये देखिए बेबी येलो, देखो आंखें लाल जैसे घूर घूर के देख रहा है। यहाँ पे इसको कुछ टिकाने के लिए चाहिए शायद, देखा तो नहीं दिया। अब इसको लेके आते हैं। अच्छा इसको यूट्यूब पे देखा रहेगा। ठीक है, ये रही है बेबी ये लोग कुत्ते साले मेरे को बहुत तंग किए थे। तो मैंने मेरे दूसरे चैनल पर भेज रखा है वो वीडियो जिसमें वाला बेबी नहीं ये कहाँ लगाना है? मैंने थोड़ा बनवाया था। लगा ये कितने का बनवाया है? ये देखो अब क्या करना है इसको, शायद ये बटन है। अरे इतने मुश्किल से किया और भाग गया है, इतने मुश्किल से किया और भाग गया। ये रोबोट भाग गया। ये गिर गया। रोबोट कहाँ है? ये देखिए तो क्या चाहिए? रेंच। अब रेंच कहाँ है? अनिकेत गाड़ा दे रो माने। तो क्यों बोल रहा है? बोलेंगे मेरा भाई और मेरा दोस्त लड़ने लग गए, इनको बचाना पड़ेगा। लड़ने लगे देखा सकता है यूट्यूब पे तो अब पार्ट 2 में करेंगे सब। तो बाय, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।